हेलो फ्रेंड्स, मेरे पास अभी एक फ़ोन आया है। ये पोको का X3 मॉडल है। इसमें एक कैमरे का इशू है। जैसे कैमरा ओपन कर रहे हैं हम और तो यहाँ पे बैक कैमरा ओपन हो रहा है 1x पे, बट इसको मैं फ्रंट कैमरा जैसे ही ऑन कर रहा हूँ यहाँ फ़ोन हैंग हो जा रहा है। हैंग होने के बाद ऑटोमेटिक ये कट जाएगा एरर देके, और इसका बैक कैमरा और फ्रंट कैमरा भी नहीं चल पा रहा है प्रॉपर तरीके से। इसमें क्या एक और इशू है आपका ऑडियो का। मैं इसमें ऑडियो सुना देता हूँ आपको। यहाँ पे मैं सेटिंग में आ गया और मैं यहाँ पे आपका साउंड में आ गया। यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे रिंगटोन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। रिंगटोन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो आज मैं इस वीडियोस में मैं इसका प्रॉपर वीडियो बना के मैं आपको दिखाने वाला हूँ और फ़ोन रिपेयर किया जाएगा स्टेप बाय स्टेप। हमारे पास स्टूडेंट्स भी हैं तो इनको भी बताया जाएगा कि कैसे इसको स्टेप बाय स्टेप करना है फ़ोन को और प्रॉपर बनाना है। अगर आपको भी अगर इस लेवल पे काम सीखना है तो आप हमारे पास आ सकते हो दिए गए नंबर पे कॉल करके। तो चलिए हम इस फ़ोन को खोलते हैं और इस प्रॉब्लम को फिक्स करते हैं। आइए। फ्रेंड्स, आज मैं जो भी टूल्स यूज करने वाला हूँ, यहाँ पे पास में आप ला के दिखा दो। ये सारे टूल्स हमारे पास रहने वाले हैं इस फ़ोन को बनाने के लिए। ये जो पोको X3 का जो मॉडल है, इसको अगर मैं रिपेयर आज करने वाला हूँ, जो कैमरा का इशू है, ऑडियो का दिक्कत है, तो ये सारे टूल्स मुझे यूज़ करना है और असेंबली यूज़ होगा और हमारा आयरन यूज़ होगा। और इतने सारे टूल्स यूज़ होने वाले हैं। ये सारे एक एक टूल्स यूज़ हो गए जो अब हमारे फ़ोन कम्प्लीटली प्रॉपर तरीके से ऑन होगा। तो चलिए मैं जल्दी से फ़ोन को ओपन करता हूँ। ओपन करके और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि CPU हमें कैसे निकालना है और कैसे फिक्स करना है, कैसे क्लीनिंग करना है। फ्रेंड्स, जो मैं इस पोको X3 पे काम करने वाला हूँ, मैं आपको टाइम डेट भी दिखा देता हूँ। आज कौन सा डेट है आपका, कौन सा दिन है और क्या टाइम हो रहा है। लाइए पास में लाइए। यहाँ पे आप देख पा रहे हो 7:02 हो रहा है, मतलब ये शाम का समय है, रात का समय है। और वेडनेसडे 13 नवंबर है आपका 2024 का 13 नवंबर है। तो आज के डेट में ये वीडियो शूट कर रहा हूँ मैं, और मैं इस वीडियोज़ में प्रॉपर मैं इस फ़ोन को ओके करके वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। आइए जल्दी से मैं इसको खोलता हूँ। खोल के अब मैं फ़ोन को इसको बनाता हूँ। तो मैंने इसका ऑलरेडी पहले से ढक्कन इसका खोल रखा था। ढक्कन मैंने खोल लिया है। स्क्रू ड्राइवर लाइए। देख पा रहे हो फ्रेंड्स, ऑलरेडी यहाँ पे टेप लगा हुआ है। किसी ने काम किया है कि क्या किया है, तो इसको हम रिमूव करते हैं। रिमूव करके इसको दिखाता हूँ मैं आपको। वाह, ये सिम का जो ऊपर नया हम सिम खरीदते हैं उसका ये बॉडी है। इसमें क्या रखा हुआ है, सिर्फ जो सिल्वर जो सिलिकॉन हमारा पेस्ट होता है यही इसमें डाला गया है। मतलब किसी शॉपकीपर के थ्रू, कोई दुकानदार इसमें। अब हमें क्या करना है, पीसीबी होल्डर लेना है। पीसीबी होल्डर लेने के बाद इसको हम बोर्ड को क्या करेंगे, प्रॉपर तरीके से पीसीबी होल्डर में बढ़िया से इसको होल्ड कर देंगे। हम इसमें पहले ग्लू काटेंगे, इसमें ग्लू लगा हुआ है, उसके बाद इसको निकाला जाएगा। अब इसमें क्या करता हूँ मैं, एमएमसी दिक्कत ना आए, प्रॉब्लम ना आए, एमएमसी पे हीट ना लगे, तो आपके अच्छे कंपनी का आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमें यूज़ करना है एक अच्छी क्वालिटी का हीटिंग टेप यूज़ करना है। मैंने इसको कट कर लिया है, ये देख पा रहे हो। तो इसको मैं अभी क्या करने वाला हूँ, टुकड़ों में काट के इसके ऊपर रख दूँगा। जो हमारी एमएमसीपी जो आईसी है इस पर ख़राब ना हो, यूएफएस जो आईसी है ख़राब ना हो। फ्रेंड्स, जो इसमें आपका ग्लू दिख रहा है ये ब्लैक कलर का, इस सब ग्लू को हमें काटना है। यहाँ पे इस ग्लू को बढ़िया से काट के उसके बाद से सीपीयू को हम उठाएंगे। तो मैं इस ग्लू को काटता हूँ। आप इसमें आपको देखना है इसमें कितना एयर है, कितना क्या है, एक बार आप दिखा दो। ग्लू काटने के लिए कितना होना चाहिए एयर और कितना हीट होना चाहिए। जो यहाँ पे एसएमडी का जो हीट रहेगा फ्रेंड्स, आपको रखना है यहाँ पे 270 के आसपास में, और जो एयर रहेगा आपको रखना है 2 और 3 के आसपास में रखना है। और यहाँ पे आप 70 रख सकते हो। इतना पे ग्लू आराम से कट जाए।
सो फ्रेंड्स, आपने देखा जो यहाँ पे बहुत सारे ग्लू लगे हुए थे इधर साइड साइड में, ब्लैक ग्लू जो सीपीयू को साइड में, इस ग्लू को मैंने अच्छे तरीके से क्लियर कर लिया है स्क्रैपर के थ्रू। स्क्रैपर जो हमारा ब्लेड होता है, इसके थ्रू मैंने अच्छा से इसको क्लीन कर लिया है, कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, अच्छा टेम्परेचर देके, जो सीपीयू का टेम्परेचर रहता है और जो एयर होता है, उस पर हम सीपीयू को इसको उठाएंगे, आराम से उठाना है हमें। देखते रहना है कब हमारा सीपीयू का जो ब्लैक पेस्ट जो अंदर लगा हुआ है साइड साइड से बबल फेंक रहा है। अगर मुझे कहीं भी दिख गया बबल फेंकता हुआ, तो उसके बाद से हमें क्या करना है, इसको उठा लेना है, सीपीयू को पलट देना है, जस्ट छोड़ना नहीं। ज़्यादा छोड़ देंगे तो सीपीयू हमारा जल जाएगा। तो मैं अभी बता देता हूँ टेम्परेचर कितना चाहिए सीपीयू का उतारने के लिए। ये वाले सीपीयू का, क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा होता है, और एक और आता है जो पोको X3 Pro में आता है, वो पतली सीपीयू होती है, डबल टेकर होती है, उसमें कम हीट रखना पड़ता है। और इसमें आपका हीट और एयर थोड़ा सा मतलब रखना होता है अच्छा सा। आइए मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे जो SMD का जो टेम्परेचर रहेगा फ्रेंड्स, इसमें आपका रहेगा 330 रहेगा। आप 330 328 रख सकते हो। और जो एयर रहेगा आपको ये रखना है 4 पे, 3.5 या 4 पे। यहाँ पे ये 3 है, ये 4 है, इसके बीच में मैं रख रहा हूँ, बीच में या 4 पे आप रख सकते हो। अब मैं इतना टेम्परेचर रख दिया हूँ इसका, इससे ज़्यादा टेम्परेचर नहीं रखना है। चलिए अब हम CPU को उठाने वाले हैं। इसमें मैं रेगुलर हीट मारना है हमें, और कहीं भी होल्ड नहीं करना है। अगर आप होल्ड करते हो तो होल्ड की वजह से CPU हमारा जल सकता है, ख़राब हो सकता है, होल्ड नहीं करना है। तो मैं रेगुलर इस पर हीट मार रहा हूँ CPU पे, और मैं CPU निकाल रहा हूँ। और उसके बाद से आगे का प्रोसेस होगा क्लीनिंग का। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे ये दिख रहा है, ये यहाँ पे हल्का हल्का अंदर से ग्लू निकलना अंदर से शुरू हो गया है। तो इसका मतलब हमारा अब CPU तैयार हो चुका है निकलने के लिए बाहर। तो यहाँ पे रेगुलर और थोड़ा सा हीट करना है हमें, यहाँ पे रुकना नहीं है, हीट करते रहना है। हीट करते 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 CPU को हल्का सा यहाँ पे हमें ब्लेड भी डालना है अंदर की तरफ। कहीं भी हमें SMD को रोकना नहीं है। बस अब निकलने वाला ही है CPU। तो यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स, मैंने CPU को उठा लिया है और बिल्कुल अच्छे से CPU बाहर निकल गया है। अब अगला जो स्टेप है, CPU को क्लीन करना है। पहले बोर्ड का पैड जो है हम उसे क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद से CPU को क्लीनिंग करेंगे। तो CPU को मैं साइड में रख लेता हूँ। और जी ये है इसका जो ये पैड है, इसको मैं पास में ला कर दिखाइए। वो ये जो है हमारा, ये जो CPU का जो पैड है, इसको मैं अभी क्लीन करता हूँ। क्लीन करके उसके बाद CPU क्लीन करता हूँ, उसके बाद से फिक्स करेंगे। चलिए अब फ्रेंड्स, हमें इसमें फ्लक्स लगाना है, फ्लक्स लगा के और इसको क्लीन करना है। फ्लक्स फ्रेंड्स जो मैं यूज़ कर रहा हूँ मैकेनिक का UV559 है, यहाँ पे देख पा रहे हो आप। तो इसे मैं फ्लक्स इसमें लगा दिया हूँ चारों तरफ, और इसको हम क्लीन करें। फ्रेंड्स, जो आयरन का जो टेम्परेचर रहने वाला है, ये आप 400 पे रख सकते हो, क्योंकि बोर्ड को हम क्लीन कर रहे हैं। आईसी का टेम्परेचर अलग होता है। तो मैं आयरन जो अभी यूज़ कर रहा हूँ बोर्ड को क्लीन करने के लिए, तो मैं 400 टेम्परेचर मैंने रखा हुआ है। आराम से करना है, कोई कंपोनेंट इसमें टच ना हो।
इसमें फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा पीपीडी लगाना है, जो ये मैकेनिक का 183 है ओरिजिनल वाला, ये लगा लिया हूँ। ये लगाने के बाद इसमें हम फ्लक्स यूज करेंगे, और इसमें जो कंपनी का जो लेयर है, जो कंपनी ने लगा रखा है, जो हाई लेयर वाला, जो टेम्परेचर वाला जो पीपीडी यूज करता है कंपनी, उसे हमें क्या करना है, इसमें मेल्ट करना है, मतलब मिलाना है। फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है हमें डिसोल्डर वायर कौन सा कंपनी का यूज़ करें, कैसे क्लीन करें, यही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है नए लोगों के लिए, जो स्टूडेंट्स है, जो नए लोग काम कर रहे हैं मतलब। तो ये रिलाइफ का है सोल्डरिंग वायर, यहाँ पे देख पा रहे हो RL2030, आपको यही परचेज़ करना है, सबसे बेस्ट क्वालिटी है ये सोल्डरिंग वायर का। जो मॉडल नंबर है RL2030, ये मार्केट में मिल जाता है आपका 150 रुपये के आसपास में मिलता है। ये 120 या 150 का आपको मिलेगा। तो इसी से हमें क्लीनिंग करना है, बहुत अच्छे से क्लीन करता है ये। तो मैं जो अभी क्लीन करने वाला हूँ प्लेट को, तो यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा एक हल्का सा मोड़ लेंगे। मोड़ने के बाद जो टेम्परेचर रहेगा, टेम्परेचर रहेगा हमारा 420 रहने वाला है। 420 भी मैं इसको क्लीन करूँगा। फ्रेंड्स अब इसे हम क्लीन करेंगे। अच्छा केमिकल आपको यूज़ करना है, अच्छे केमिकल से आप क्लीन करोगे तो अच्छे से क्लीन अप बोर्ड होगा और अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। साइड में जो ये ब्लैक दिख रहा है, इसको हमें क्लीन करना है ब्लेड से, मतलब थोड़ा सा भी कहीं भी गंदगी नहीं होनी चाहिए। जो कंपनी का जो पेस्ट पहले लगा होता है ब्लैक वाला, वो बोर्ड में मतलब अपने तरफ से बिल्कुल अच्छे से क्लीन करना है। हल्का हल्का दिखेगा, उससे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये हम कितना ही मेहनत कर लें, बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल जो ब्लैक है उसमें का कभी नहीं हट सकता है, बोर्ड में चिपका हुआ होता है। तो जहाँ जहाँ का दिख रहा है मोटा मोटा, वहाँ पे हमें क्लीन कर लेना है। यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स, बिल्कुल अच्छा से हमारा जो बॉल है चारों तरफ से पैड क्लियर हो चुका है। ये जो आपस में जुड़ा हुआ है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसमें
एक काम कर सकते हो, यहाँ पे वी मास्क थोड़ा थोड़ा लगा सकते हो चारों तरफ, लेकिन मैं इसको ऐसे ही फिक्स करने वाला हूँ। मैंने तो बहुत सारा फिक्स किया है, दिक्कत नहीं आई है, लेकिन आपको करना है। यहाँ पे देख पा रहे हो चारों तरफ से मैंने अच्छे से बॉल क्लीन कर लिया, एक एक बॉल क्लीन किया है मैंने। तो हमारा जो क्लीनिंग का जो प्रोसेस था जो मदरबोर्ड का, ये ख़त्म हो गया। अब हमें सीपीयू को क्लीन करना है, तो इसको हम साइड में रखते हैं। अब जो हम एक्सटेंसिल यूज़ करने वाले हैं, पास में लाकर दिखा दो आप। अब जो हम एक्सटेंसिल यूज़ करने वाले हैं 2UL का है, इससे हमें सीपीयू को क्लीनिंग करने में बहुत हेल्प होता है। तो इसी से हम सीपीयू को क्लीन करेंगे और बढ़िया से करेंगे, इसको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इस पे जो अभी ब्लैक जो ग्लू लगा हुआ है, इस ग्लू को पहले हटाएंगे, उसके बाद से उस पर हम डिसोल्डर वायर चलाएँगे। तो पहले मैं थोड़ा सा फ्लक्स पेस्ट लगा देता हूँ इसमें। और जो इसमें अब आयरन का जो टेम्परेचर रहने वाला है फ्रेंड्स, ये आपका 350-60 रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है, अगर अच्छे क्वालिटी का आपके पास आयरन है तो। उससे क्या करना है, जो ऊपर का जो यहाँ पे बॉल जो कंपनी दिया हुआ है पहले जिसमें पीवीडी लगा हुआ है, उसको उठा जो इसमें फ्रेंड्स जो बॉल छोटी छोटी जो दिख रही थी, जो मैंने सब सीपीयू उठाया था, उसको मैंने आयरन से उठा लिया फ्लक्स लगा के। अब इसमें जो हमारा, अब इसमें क्या करेंगे, हम स्क्रैपर से इसको कट करेंगे ग्लू को। तो इसमें जो हमारा टेम्परेचर रहेगा एसएमडी का, आप 350, 60, 70 ऐसे ही रख सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। यह रखते हो 3 पे मैं रखा हूँ। मैं 3 पे रख के और इसको क्लीन करता हूँ सीपीयू को। आराम से करना है, जल्दी में नहीं करना है, नहीं तो सीपीयू पे स्क्रैच लग सकता है, ख़राब हो सकता है, सीपीयू डैमेज हो जाएगा। तो आराम से करना है। जो हमारा स्क्रैपर का जो काम था ब्लैक ग्लू को काटना, वो मैंने काट लिया है। अब काटने के बाद मुझे इसमें जो थोड़ा सा चिपट जो हो गया है आपस में, उसको डिसोल्डिंग वायर से हम क्लीन करेंगे। तो डिसोल्डिंग वायर आपको पता ही है, मैंने बता दिया है स्टार्टिंग में ही। टेम्परेचर हमारा वही रहेगा इस पर भी। इसको हम थोड़ा सा ले लेंगे रोजन में हल्का सा लेके इस पर करेंगे रोजन से क्लीनिंग। रोजन में क्या होता है, फिसलता है, आईसी पे एक जगह पे होल्ड नहीं होगा। इससे क्लीन करूँगा मैं इसको, आईसी को। इसको मैंने क्लीन कर लिया है डिसोल्डिंग वायर से। अब हम थिनर से एक कॉटन से इसको साफ़ कर देंगे सीपीयू को। सीपीयू जो मैंने क्लीन कर लिया है, क्लीनिंग करने के बाद फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा आप लोगों को प्रॉब्लम आती ही होगी कि सीपीयू क्लीन करने के बाद भी जो हमारे जो छोटा छोटा वाइट जो कलर का रह जाता है, ये जो छोटा छोटा ये देख पा रहे हो, यहाँ पे भी ये है, बढ़िया से क्लीन नहीं हो पाया है। ये क्लीन करने के चक्कर में आप लोग क्या करते हो, पूरे सीपीयू का स्क्रैच मार देते हो। तो इस चीज़ को मैं बताऊंगा, बिल्कुल आसान सा तरीका। मैं आपको स्टार्टिंग में टूल्स भी दिखाया था, उसी टूल से इसको मैं क्लीन करूंगा। और ये जो एक बॉल जो दिख रहा है छोटे छोटे, ये जहाँ जो बॉल क्लीन नहीं हो पाया है, जो वाइट दिख रहा है ऊपर की तरफ, मतलब हल्का मिट्टी कलर का जो दिख रहा है, ये जो बॉल
ये एक बार में मैं क्लीन कर दूंगा, एक बार में ये क्लीन होगा, बिल्कुल अच्छे से होगा, कोई हमारी CPU ख़राब नहीं होगी, कभी भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो इसको मैं अभी क्लीन करता हूँ और आपको भी देखना है मैं क्या चीज़ से क्लीन कर रहा हूँ। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ और क्लीन करके, प्रॉपर क्लीन करके भी मैं दिखाऊँगा आपको। इस पर जो मैं यूज़ करने वाला हूँ, जो हमारा एक ऐसा टूल्स आता है मार्केट में, जो एक तरफ ये क्या होता है, ये एक तरफ ये हमारा लकड़ी की तरह होता है, जैसे हम दांत उसको जो धोते हैं उसी का तरह होता है। एक तरफ ये जाली वाला होता है, मतलब ये तार वाला होता है। तो ये तार वाला है, इसी चीज़ से क्लीन करूँगा मैं। तो जो वाइट वाइट जो बॉल दिख रहे हैं वो बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे, वो भी चमकने लगेंगे सिल्वर कलर की तरह। इसे मैं क्लीन करता हूँ और कैसे कर रहा हूँ वो भी आपको देखना है प्रॉपर। आइए दिखाइए इधर। यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, हमें जो लिक्विड है ये जो हमारा क्लीनर, ये हल्का हल्का गिराते रहना है और उसके बाद से इसको हमें चलाते रहना है, प्रॉपर होल्ड नहीं करना है, रोकना नहीं है। अगर रोकोगे आप या ये केमिकल नहीं डालोगे सही से तो क्या होगा, CPU में स्क्रैच लग सकता है, इसका ध्यान रखना है। ये केमिकल नॉर्मल केमिकल है जो आप यूज़ करते हो, आपको ये भी नहीं सोचना है कि केमिकल हम बहुत महंगा यूज़ कर रहा हूँ, ये ऐसे बात नहीं है। बहुत सस्ता है ये, बहुत सस्ता, आपके सोच से भी बहुत सस्ता है ये। यहाँ पे देख पा रहे हो मैं क्लीन कर लिया हूँ लगभग 80%। जो बॉल नहीं क्लीन हुआ था वो भी क्लीन हो चुका है। अब इसको ऐसे घुमा के इसको ऐसे भी कर देता हूँ। हमारा जो बॉल था छोटा छोटा जो नहीं क्लीन हो पाया था वो भी क्लीन हो चुका है। मैं आपको दिखाया था एक बार एक LCD में, और आपको भी ऐसे ही क्लीन करना है। कोई सा भी CPU आपको ऐसे ही क्लीन करना है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, जो यहाँ पे मट्टी मट्टी कलर का जो दिख रहा था, जो क्लीन नहीं हो पाता है, उसको क्लीन करने के चक्कर में आप क्या करते हो, CPU ख़राब कर देते हो। देखो प्रॉपर तरीके से एक ही बार में ब्लेड से मैंने स्क्रैच किया, लिक्विड डाल के सब क्लीन हो गया है, सारा सब ये क्लीन हो गया है प्रॉपर तरीके से। अब एक बार में ही मैं CPU को रिवॉल्व करूँगा, वन टाइम में हमारा CPU रिवॉल्व हो जाएगा, दिक्कत नहीं आएगा। बॉल कोई नहीं बना तो 4 बार 5 बार आप रिवॉल्व इसको निकाल रहे हो, फिर बना रहे हो, इसको बॉल बना रहे हो आप, ऐसे ख़राब हो जाता है CPU। तो देख पा रहे हो यहाँ पे एक एक बॉल को मैंने क्लीन कर दिया है ब्लेड से। जो इसके जो हमारे पास जो जाली वाला जो वो एक छोटा सा जो टूल्स था उसे मैंने क्लीन कर दिया है। आपको भी ऐसे ही क्लीन करना है, कोई सा भी CPU हो। अगर उसमें ऐसा दिख रहा है वाइट वाइट सा, तो आपको ऐसे ही उसको ब्रश डाल के ऐसे ही रगड़ना है, धीरे धीरे आराम आराम से रगड़ना है, ज़्यादा जोर नहीं लगाना है, तो ऐसे बिल्कुल बढ़िया क्लीन हो जाएगा। और उसके बाद से अगला हमारा जो स्टेप रहने वाला है, CPU को रिवॉल्व करेंगे हम, उसके बाद फिक्स करेंगे। आइए फ्रेंड्स, अब हमें जो नेक्स्ट स्टेप है वो हमें CPU रिवॉल्व करना है। CPU कैसे रिवॉल्व करेंगे वन टाइम में, चलिए मैं आपको बताता हूँ। बाबू आप लोग बना के दो, एक PPT बना के दो जल्दी से। लो, इसमें PPT को क्या करना है फ्रेंड्स, PPT को लेके जितना आपको यूज़ का है, इसमें PPT एक कॉटन जो आता है OC पेपर वाला जो हम डिस्प्ले क्लीन करते हैं, इसमें रख के आई कोने में क्या करना है, 2-4 बार से दबाना है हमें जोर से। जो उसमें पानी होता है हल्का हल्का जो गीला रहता है उसको सुखा लेना है। जितना सुखाओगे आप अच्छे से, उतना अच्छा से हमारा CPU रिवॉल्व होगा। और एक बार में ही जो बॉल हम जो PPT बिछाएंगे स्टेंसिल के ऊपर, एक बार में ही पकड़ लेगा, दिक्कत नहीं आएगा। तो आप बच्चे बना के दे रहे हैं PPT, जब तक मैं इसको फिट करता हूँ। जो इसमें CPU का जो नंबर है यहाँ पे देख पा रहे हो SM7150 है। तो 7150 का मेरे पास प्रॉपर वाला स्टेंसिल है, तो मैं प्रॉपर वाले स्टेंसिल से ही मैं इसको रिवॉल्व करूँगा। फ्रेंड्स, वीडियो में थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि मैं शॉप पे अकेला हूँ, एक मेरा भाई है वो रिकॉर्डिंग कर रहा है, कस्टमर को भी देखना पड़ रहा है। दुकान पे हमारे स्टूडेंट भी यहाँ पे आते हैं सीखने के लिए, तो उनको हम सिखाते हैं, उसमें टाइम लगता है बहुत ज़्यादा, दुकान में कस्टमर भी देखना होता है। जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो सब चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। हमें एक बैंड ट्यूज़र ले लेना है, ऐसा बैंड ट्यूज़र मार्केट में बिल्कुल आराम से मिल जाता है। इसी से आपको होल्ड करके CPU पे हीट मारना है। और यहाँ पे अब CPU पे कितना हीट रहेगा, कितना क्या होना चाहिए, और कितना बार क्या होता है जब हम CPU पे हीट मारते हैं तो स्टेंसिल हमारा फूल जाता है, कैसे हो जाता है। तो एक बार आप पास में ला कर दिखा दो मैंने CPU पे कैसे होल्ड किया हुआ है।
क्या चीज़ मैंने यूज़ किया है, ये जो हमने टिश्यू पेपर जो यूज़ किया है, टिश्यू पेपर के ऊपर CPU को आपको रखना है और उसके ऊपर स्टेंसिल रख के जब आपको काम करना है तो आपका क्या होगा, थोड़ा सा भी स्टेंसिल नहीं फूलेगा, नहीं हीट होगा। जो मैं इसमें हीट रखने वाला हूँ ये 220-30 रहेगा। एयर जो रहेगा आपका 1-1.5 पे रख सकते हो आप, इससे ज़्यादा नहीं रखना है एयर। और साइड साइड में आपको हीट मारना है। साइड से क्या होगा, थोड़ा थोड़ा बनना चालू हो जाएगा धीरे धीरे। मैंने प्रॉपर तरीके से CPU को रिवॉल्व कर लिया है। और यहाँ पे जो आप देख पा रहे हो बारीक सा जो अंदर की तरफ स्क्रैच जो आया है वो बॉडी है CPU का। ये ऊपर का लेयर वाला बॉडी है, ये अंदर का हमारा ग्राउंड लेयर से स्क्रैच नहीं हुआ है जो इसे मिल जाएगा, ख़राब हो जाएगा, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देख पा रहे हो प्रॉपर तरीके से मैंने CPU को रिवॉल्व कर लिया है। अब इसे हम फिक्स करेंगे, तो आइए हम फिक्स करके दिखाते हैं हम आपको। जो टेम्परेचर जो रहेगा फ्रेंड्स 320-30 के बीच में रहेगा। और जो एयर रहेगा आप 1.5 पे रख सकते हो। सबसे पहले मैं तो इसमें मैकेनिक का फ्लक्स यूज़ करूँगा, इसमें चारों तरफ लग जाए फ्लक्स लगने के बाद CPU हम इसमें रखेंगे। उसके बाद से ऊपर से हम आराम से हीट करेंगे, मूवमेंट करेंगे। मैंने फ्लक्स लगा लिया। अब फ्लक्स को हम क्या करेंगे, ट्यूजर से चारों तरफ मिला देंगे। और ज़्यादा ही फ्लक्स नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा मात्रा में, नहीं तो CPU हमारा क्या करेगा, तैरने लगेगा, ऊपर ही ऊपर तैरने लगेगा। तो जितना कम रहेगा उतना सही रहेगा, और ज़्यादा भी कम भी नहीं होना चाहिए कि किसी बॉल पे आपका फ्लक्स ना पहुँचे। तो यहाँ पे प्रॉपर हो गया। अब मैं CPU को इसमें बिठाता हूँ। इसका डॉट पॉइंट हमें ढूंढना है कहाँ पे है। जैसे यहाँ पे डॉट पॉइंट है, यहाँ पे इस वाले कोने पे, तो हम भी इसमें ढूंढेंगे इसमें कहाँ पे है डॉट पॉइंट। चलो इसमें देख लेते हैं, यहाँ पे डॉट पॉइंट है। तो हम यहाँ इसको ऐसे पलट देंगे, ऐसे पलटेंगे और ऐसे करेंगे, और इसको ऐसे आराम से अंदर रख देंगे। अंदर रख के अब प्रॉपर मिला लेंगे, सारे शीरे को मिलाना है। मैं आपको LCD में भी दिखाता हूँ शीरा। चलिए आइए यहाँ पे दिखाइए। यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स, जो यहाँ पे कोने पे जो शीरा है, यहाँ पे कोना पे प्रॉपर रहना चाहिए। और जो इधर भी दिख रहा है ये भी हमारा लाइन दिखना चाहिए। और इस साइड में भी जो दिख रहा है ये क्या होता है, इसकी बाउंड्री होती है, इसके अंदर ही रहना चाहिए CPU को, जब हमारा CPU प्रॉपर तरीके से फिक्स होगा। तो मैं इस पर अब हीट मारूंगा धीरे धीरे, और CPU हमारा क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स, CPU हमारा प्रॉपर बैठ गया है। अब बैठने के बाद क्या हुआ है, जो साइड से जो है फ्लक्स अपने आप बाहर की तरफ निकलने लगेगा, CPU बैठ जाएगा। तो अब यहाँ पे बैठेगा प्रॉपर। अब बैठ के फ्लक्स जब बाहर निकलेगा तो मैं क्या करूँगा, CPU को हल्का सा मूवमेंट करवा दूँगा। मूवमेंट कराने से हमें ये होता है, CPU प्रॉपर अपने जगह पे बैठ जाता है, एक बॉल जो होता है अच्छे से पकड़ लेता है। अगर मूवमेंट नहीं कराएंगे तो इसमें 1-2 जो बॉल छूट जाएगा, वो आपका क्या होगा, दिक्कत करेगा, कोई ना कोई सेक्शन काम नहीं करेगा। तो आपको प्रॉपर तरीके से इसको बिठाना है। अब मैं इसमें हल्का सा मूवमेंट करवा देता हूँ CPU को। हमें क्या करना है, बीच में भी हल्का सा मूवमेंट करवा दूंगा। थोड़ा सा बीच में भी मैंने हल्का सा मूवमेंट करवा दिया। ये क्या हो गया, CPU हमारा प्रॉपर फिक्स हो गया। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा देर छोड़ देंगे, 5 से 10 मिनट, थोड़ा सा ठंडा हो जाए। 2 मिनट में ठंडा हो जाता है, 1 मिनट में ही, अगर पंखे के पास आप रख दे तो मैं इसको खोल के फ़ैन के पास रख देता हूँ। मेरे पास एक स्मॉग विंड फ़ैन है, और तो मैं उसके ऊपर रख दूँगा, तो यहाँ से क्या होगा, ऑटोमेटिक ठंडा हो जाएगा। तो मैं इसको चालू कर लेता हूँ। चल मैंने इसको चालू कर लिया है, और मैं इसके ऊपर यहाँ पे ऐसे रख दूँगा हल्का सा, तो क्या होगा, ठंडा हो जाएगा, बोल ठंडा हो जाएगा। उसके बाद से कैमरे को फिट करेंगे।
फिट करके फ़ोन को चेक करेंगे। और कैमरे को मैं चेक करवा के मैं आपको दिखाऊंगा। जितना हो सके उतना आप वीडियो को शेयर कीजिए कि कोई भी आपका फ्रेंड्स हो या भाई हो, अगर उसको रिपेयरिंग लाइन में इंटरेस्ट है, मोबाइल के रिपेयरिंग लाइन में टेक्निकल उसका दिमाग बहुत ही फास्ट काम करता है, तो आप वो हमारे पास आए और आके यहाँ पे अच्छी तरीके से नॉलेज है, बिल्कुल बेसिक से और एडवांस लेवल पे एक एक चीज़ बारीक से यहाँ पे मैं बताऊँगा और उनको सिखाऊँगा। तो चलिए देखते हैं हम ठंडा हो गया कि नहीं बोर्ड। तो यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स, बोर्ड बिल्कुल ठंडा हो गया है। तो हम इसको अब क्या करते हैं, जो हमने हीटसिंक टेप लगाई थी एमएमसी के ऊपर, आईसी के ऊपर, जो इसके बगल में है हमारी यूएफएस, इसको मैं रिमूव कर लिया। रिमूव करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको फ़ोन में टैग करेंगे, बॉडी में टैग करके। अब पहले नॉर्मल हम चेक कर लें कि फ़ोन हमारा चालू हुआ या नहीं हुआ। नहीं हुआ तो सीपीयू को फिर से हमें चेक करना पड़ेगा। मैं इसका जो वोल्टेज है, मुझे यकीन है, वोल्टेज चेक करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। मैंने अच्छे तरीके से क्लीन किया है, तो वोल्टेज चेक करने की मुझे ज़रूरत नहीं है। चलिए मैं इसको चेक करवा देता हूँ फ़ोन। अभी जैसे मैंने चार्ज में लगा लिया, यहाँ देख पा रहे हो फ्रेंड्स, प्रॉपर फ़ोन एम्पेयर ले लिया है। 1.6 एम्पेयर होता है फ़ोन को जो चालू होने के लिए, जितना एम्पेयर चाहिए, और फ़ोन चालू भी हो गया। तो मैं फ़ोन को क्या करता हूँ, फिर से बोर्ड बाहर निकाल के कैमरा फिट करके और प्रॉपर फिटिंग करने के बाद उसके बाद मैं चेक करवाता हूँ कैमरा हमारा और जो ऑडियो है वो सही हुआ या नहीं हुआ। टाइम लेगा चालू होने में। देख पा रहे हैं यहाँ पे सेकंड लोगो आ गया है हमारा और फ़ोन चालू होने वाला है। कैमरा वगैरह मैंने फिट कर लिया है, यहाँ पे देख पा रहे हो आप। अब इसका हम चेक करेंगे कैमरा, इसकी जो प्रॉब्लम कर रही थी, कैमरा सही हुआ या नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख पा रहे हो फ़ोन प्रॉपर तरीके से ऑन हो गया है। मैं इसका फर्स्ट टेस्ट करने वाला हूँ कैमरा। लाइट बढ़ाऊँ या सही है इतना पे? चलिए मैं कैमरा पे जैसे जस्ट क्लिक कर दिया हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे देख पा रहे हो फ़ोन का जो कैमरा है प्रॉपर तरीके से यहाँ पे ओपन हो गया है। अब मैं इसको 0.5x पे क्लिक कर रहा हूँ, 0.6x पे। यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स 0.6 भी, जो 0.6x इसमें दिया है इस पे भी चला गया है, मतलब यहाँ पे भी आपका मूव हो गया है। और यहाँ पे मैं आपको और दिखा देता हूँ। 1x पे तो ऑटोमेटिक पहले आ ही रहा था, यहाँ पे 2x पे देख पा रहे हो 2x भी वर्क कर रहा है, मतलब इसमें भी ऑन हो गया है। अब मैं फ्रंट कैमरा को ओपन करता हूँ। यहाँ पे देख पा रहे हो फ्रेंड्स फ्रंट कैमरा भी ओपन हो गया है। अब भाई यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर रहा है, कैमरा थोड़ा सा धुंधला आ रहा है, बट यहाँ पे फ्रंट कैमरा भी ओपन हो गया है। भाई भी रिकॉर्डिंग कर रहा है, यहाँ पे देख पा रहे हो अंदर ही दिख रहा है। और इसका जो एक और प्रॉब्लम था मैं वो भी दिखा देता हूँ, जिसमें साउंड नहीं आ रही थी, आवाज़ नहीं आ रही थी, वो भी मैं चेक करवाता हूँ। मतलब इसके साथ में जो भी प्रॉब्लम होगा सीपीयू से रिलेटेड वो सब चीज़ क्लियर हो गया होगा। और जो दिक्कत आती है पोको X3 प्रो, नोट 5 प्रो, नोट 10 प्रो, बहुत सारे मतलब MI के ही सेट जो है वो सीपीयू से ही प्रॉब्लम है। अगर आप किसी के पास वीडियो देखते हो या किसी के पास लेके जाते हो, इधर फूक फाक कर रहा है, वो झाड़ फूक कर रहा है, कैमरा में सफाई कर लिया, उससे कुछ नहीं होने वाला है। आपका टाइम वेस्ट है, आपका मनी भी वेस्ट है। अगर आप यूट्यूब पे किसी का वीडियो देख रहे हो, एप्लीकेशन से कुछ कर रहा है, वो भी आपका टाइम वेस्ट है, वो भी टाइम बिल्कुल वेस्ट ही है। इसमें डायरेक्ट आपको सीपीयू पे ही काम कराना पड़ेगा किसी अच्छे टेक्नीशियन से, अच्छे इंजीनियर से। चलिए मैं इसका साउंड भी मैं चेक करवा देता हूँ, पास में थोड़ा सा लेके आ जाइए। यहाँ पे देख पा रहे फ्रेंड्स इसकी साउंड भी आ चुकी है, जो साउंड बिल्कुल नहीं आ रही थी, ना नीचे आ रही थी ना ऊपर आ रही थी। ऊपर तो हम सिम लगाएंगे तो हमारा साउंड आ ही जाएगा, जब नीचे का आ गया तो हमने इस वीडियो में आपको पूरा कवर किया, एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताया। आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप फ़ोन को पोको X3 को रिपेयर करके दिखाया। अगर आप भी इस लेवल पे काम करवाना चाहते हो, या जो मेरे भाई टेक्नीशियन भाई देख रहे हैं इस वीडियो को, आप सीखना चाहते हो, तो आप हमारे पास आ सकते हो। जो नंबर दिया गया है, जो डिस्प्ले आपको दिख रहा है डिस्प्ले पे नंबर, उस नंबर पे कॉल करके आप हमारे पास आ सकते हो। रहने का, सहने का, और आपके पास पैसा नहीं है तो आप जॉब भी यहाँ पे करके आप यहाँ पे कोर्स कर सकते हो, कोर्स ले सकते हो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मेरे पास आ रहे हैं अभी पढ़ने के लिए, 5-6 जो स्टूडेंट्स हैं
वो उसमें से कम 50% जॉब करते हैं। जॉब करके उसके बाद मेरे पास आते हैं, टाइम देते हैं 5 से 6 घंटा और यहाँ पे क्लास करते हैं। उसके बाद से फिर जॉब पे जाते हैं, फिर सो आके अपना फ्रेश होके फिर से हमारे पास आते हैं 5 घंटे के लिए, फिर आके क्लास करके और फिर यहाँ से जाते हैं। तो आप भी आ सकते हो हमारे पास, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। डिस्प्ले में नंबर दिया गया है। अगर ये आपके फ़ोन में बीमारी है तो मैंने आपको बता भी दिया था, आपको टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। किसी शॉप पे भी लेके जाके कैमरा सफाई कर दिया, स्पीकर चेंज कर रहा है, फिर भी नहीं आ रहा है, इससे कुछ नहीं होने वाला है। ये डायरेक्ट फ्रेंड्स जो हमारे CPU से जो लाइन आती है, जो हम फ़ोन में ये गेमिंग वाले जो फ़ोन होते हैं, गेम खेलते हैं, इसमें क्या होता है, जो कंपनी जो होती है PPD और जो ब्लैक पेस्टेड इसमें जो लगा के देती है IC को, पेस्ट क्या होता है पिघल जाता है गर्म होने की वजह से यही इसमें फॉल्ट कर देता है और सारी लाइन को ब्रेक कर देता है। तो ये एक स्टेप बाय स्टेप ये प्रॉब्लम आने लगती है। अब इसमें साउंड की फर्स्ट में इसमें प्रॉब्लम आ गई थी कैमरे की, जो कस्टमर आए थे मेरे पास बता रहे थे कैमरे की इशू आई थी। उसके बाद से साउंड की आ गई। साउंड में आने के बाद इसमें आपका वाईफाई नेटवर्क में प्रॉब्लम आएगा, ब्लूटूथ में आएगा, सिम जो आ रहा है आपका नेटवर्क, सिम का भी नेटवर्क बिल्कुल गुल हो जाएगा, मतलब नो सर्विस में चला जाएगा। और आपका धीरे धीरे आप थोड़ा सा और वेट किया, आपने फ़ोन चला रहे हो ऐसे ही बिना सिम का, बिना टच का, बिना किसी प्रॉब्लम का, तो इसमें क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका जो फ़ोन है वो प्रॉपर तरीके से डेड हो जाएगा। बिल्कुल लास्ट में बीमारी बढ़ती जाएगी, उसके बाद से फ़ोन डेड हो जाएगा। तो अगर स्टार्टिंग में आपने इसका चेकअप करा लिया, आप हमारे पास लेके आए, मैंने इसको सीपी निकाल के रिवॉल्व करके फिक्स कर दिया, उसके बाद से फ़ोन हमारा चालू होना ही है और कैमरा जो भी फिक्सिंग है आपका हो जाता है, सही हो जाता है। हम इसमें कस्टमर को 1 मंथ का वारंटी देते हैं। ये काम करने के बाद इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, हम अपने तरफ से वारंटी भी देते हैं, कोई भी इशू नहीं आता है 1 महीने तक। अगर कोई इशू आता है सेम प्रॉब्लम तो हम देख लेते हैं, उसके बाद भी दिक्कत नहीं आती तो आप हमारे पास लेके आ सकते हो। मैंने एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको बता दिया। और तो ऐसे ही अभी भी कभी भी इसमें भी प्रॉब्लम नहीं आएगा इस फ़ोन में। आप हमारे पास लेके आओ, हम इसको बना के देंगे। और जो हमारे टेक्नीशियन भाई हैं जो वीडियो को देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, वो 100% आपका CPU से ही फॉल्ट है। CPU पे आप काम करो, सही हो जाएगा, तरीके से करो। CPU पे कोई भी स्क्रैच लगाने की ज़रूरत नहीं है। 1 घंटा मेहनत, 2 घंटा CPU को उखाड़ने में टाइम वेस्ट नहीं करना है। मैंने जो टेम्परेचर बताया, जो ईयर बताया, आपको वही यूज़ करना है, आपका निकल जाएगा। नहीं निकल पा रहा है और आगे भी और आपको एडवांस लेवल पे काम सीखना है, डबल टैप कैसे करें, आने वाले जो हमारे जो सैंडविच बोर्ड होते हैं उसको कैसे निकालें, जो S24 अल्ट्रा कौन से और मॉडल मोबाइल्स जो और बड़े जो फ़ोन आए हैं उसको कैसे CPU को रिवॉल्व करें, तो आप हमारे पास आ सकते हो, हम आपको सिखाएंगे बेसिक से बिल्कुल एडवांस तक। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, अपने दोस्तों तक आप अपने पहुंचाइए और लाइक शेयर कमेंट करते रहिए। थैंक यू।